अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू द ब्रांड न्यू वीडियो। यार आज की वीडियो में हम पीसी बिल्ड करने वाले हैं कोड नया इसकी वर्थ रुपीज़ 10,000 रुपीज़ है और वो पीसी बिल्ड स्टार्ट करने से पहले मैं एक बात क्लियर कर दूं कि इसके बाद ऑनवर्ड इंशाल्लाह इस पूरे वीक में पीसी बिल्ड आने वाले हैं। जितनी मेरे पास रिक्वेस्ट है 3.5 लाख तक की हम पीसी बिल्ड बनाते रहेंगे और ये सीक्वेंस इंशाल्लाह चलता रहेगा। तो आज की पीसी बिल्ड को स्टार्ट करते हैं। एज यूजुअल माय नेम इज हसन, यू गाइस आर वाचिंग बॉक्सिंग रूम, सो लेट्स स्टार्ट। ओके गाइस, तो स्टार्ट अपने ही प्रोसेसर से करते हैं जो कि हमारे पास है कोर टू क्वाड Q6600। अब इस वक्त कोर टू क्वाड के डिफरेंट मॉडल्स आते हैं, ठीक है, 1200 से लेके या 1000 रुपये से लेके 2 और 3000 तक के डिफरेंट मॉडल्स आपको मार्केट में देखने को मिल जाते हैं। बट जो मैं आपको स्पेसिफिक मॉडल बता रहा हूँ Q6600 जो है वो एक तो हमारे पास मॉडर्न गेम्स इजीली रन कर लेगी। मेरा मिनिमम ये प्रोसेसर आपके पास होना चाहिए, इसमें आपने नीचे नहीं जाना। तो कोर टू क्वाड Q6600 की स्पेक्स की बात अगर कर ली जाए तो इसमें आपको 4 कोर्स मिल जाते हैं, 4 थ्रेड्स मिल जाते हैं, 2.40 GHz की इसकी बेस फ्रीक्वेंसी है। कैश की बात करी जाए तो 8 MB का कैश है इसमें और TDP जो है ये 105 यानी कि 105 वॉट्स की TDP कंज्यूम करेगा। वहीं पे सॉकेट की बात करी जाए इस प्रोसेसर के लिए तो वो हमने ले लेना है LG A775 वाला मोबो, बट मोबो में बाद में बात करते हैं। अभी इस वक्त जो है हमारे कोर टू क्वाड की बारी है जो कि हमने 1200 रुपये का ले लेना है। अब प्रोसेसर तो हो गया, प्रोसेसर के बाद हम रैम की बात कर लें तो रैम के केस में हमने 4 GB की रैम ले लेनी है जो कि हमें इजीली DDR3 या DDR2 जो भी मिल गया हमारे प्रोसेसर और मदरबोर्ड दोनों के साथ कंपेटेबल होगी। तो इसकी जो प्राइस है हमारे पास 4 GB रैम की वो 1800 रुपये है। अब ये 1800 रुपये में मिल सकती है, 1500 में मिल सकती है और 2000 में मिल सकती है, बट नॉर्मल प्राइस वो 1800 ही है। अब रैम के बाद हम अपने स्टोरेज की बात करें तो स्टोरेज के केस में मैं आपको इधर 2 जो है हार्ड डिस्क बताऊंगा। दोनों में से आपको जो मिल जाती है आपने वो लगवा लेनी है। सबसे पहली जो हमारे पास है वो 250 GB की हार्ड डिस्क है। अभी जो ये 250 GB वाली हार्ड डिस्क है ये 500 रुपये की मिलती है, जबकि 320 GB की जो हार्ड डिस्क है वो आपको लगभग 550 या 600-650 रुपये तक की मिल जाती है। सो आपने देख लेनी है, अगर आप बार्गेनिंग करा के वो भी 500 रुपये तक लेके आ सकते हैं तो वेल एंड गुड हो जाएगा। बट अगर नहीं भी लेके आ सकते तो कोई मसला नहीं, 250 GB की हार्ड डिस्क जो होती है वो काफ़ी ज़्यादा होती है और सिर्फ 500 रुपये में अगर आपको ये हार्ड डिस्क मिल जाती है तो वो तो अलग ही बात हो जाएगी। अब इसी के बाद अपनी पावर सप्लाई और केसिंग की बात कर लीजिए जिसके अंदर हमें मदरबोर्ड मिल जाएगा। तो हमने प्री बिल्ड पीसी लेना है जिसके अंदर कोर टू क्वाड 4 GB रैम, 250 GB की हार्ड डिस्क हो और साथ में हमें पावर सप्लाई वगैरह सारा कुछ लगा हो। उसमें एक बात ध्यान में रखनी है कि टावर केसिंग होनी चाहिए। टावर केसिंग के अंदर जो पावर सप्लाई है वो आपके पास 400 वॉट्स की होनी चाहिए। नॉर्मल केसिंग में जो आती है हमारे पास पावर सप्लाई वो 400 वॉट्स वाली होती है। सो हमने की गेमिंग वाली पावर सप्लाई नहीं, वरना वो गेमिंग वाली पावर सप्लाई ही 3-4 हज़ार रुपये पकड़ लेती। तो हमने नॉर्मल केसिंग लेनी है। नॉर्मल केसिंग के साथ नॉर्मल पावर सप्लाई 400 वॉट्स वाली एंड नॉर्मल मदरबोर्ड जो कि LG A775 सॉकेट को सपोर्ट करता हो। अब ये तीनों चीज़ें आपको 1500 रुपये की इजीली मिल जाएगी हर मार्केट से, आपको कोई ढूंढने वगैरह की ज़रूरत नहीं है। और अगर आप प्री बिल्ड पीसी नहीं करें, कस्टम बिल्ड करें तो एक बात बता दूं कि कोर टू क्वाड आप जहाँ से भी लेंगे 1200 रुपये का, तो उसके अंदर आपने स्टॉक कूलर उसे ज़रूर लेना है क्योंकि स्टॉक कूलर बहुत मुश्किलों से मिलता है और बहुत महंगा मिलता है अलग से। सो 1500 रुपये के आपने केसिंग, पावर सप्लाई, मदरबोर्ड लेना है। एंड में बात कर लें अपने ग्राफिक्स कार्ड की, तो ग्राफिक्स कार्ड के केस में मैं आपको 2 ग्राफिक कार्ड बताने वाला हूँ। एक है GTX 550 Ti 1 GB वाला और दूसरा है उससे भी बेहतरीन कार्ड GTX 650 1 GB। अभी ये 650 Ti वाला वर्जन नहीं है, 650 1 GB का जो आता है हमारे पास वेरिएंट वो है जो कि पाकिस्तानी मार्केट में 5000 रुपये का। और स्पेक्स बता दूँ 650 के, तो इसमें हमें 1 GB की VRAM मिल जाती है। GDDR5 वाला ग्राफिक कार्ड है ये। मेमोरी बस जो है वो 128 बिट की मेमोरी बस है इसमें और डायरेक्ट एक्स 12 को ये सपोर्ट करता है जो कि हमारे पास काफ़ी लेटेस्ट गेम को चलाने की कैपेबल है। जबकि GTX 550 Ti लेटेस्ट गेम को चलाने में इतना अच्छा नहीं है क्योंकि उसमें जो डायरेक्ट एक्स का वर्जन है वो 10.0 वाला है।
जो कि हमारे पास उस तरह से गेम्स को लेटेस्ट जो टाइटल्स है हमारे पास उनको उस तरह से रन नहीं कर पाएगा। बट GTX 550 में हमें जो है मेमोरी बस जो है वो 192 बिट्स का मिल जाता है, तो वो एक हमारे पास पॉजिटिव पॉइंट है। इधर ही एक और बात क्लियर कर दूं, अगर आप GTX 550 Ti ले रहे हैं तो फिर आपको उसमें पावर कंजप्शन ज़्यादा देखने को मिलेगी। बट अगर आप GTX 650 ले लेते हैं तो आपको जो आपकी परफॉर्मेंस है वो ज़्यादा मिलेगी, बट TDP या पावर जो कंजप्शन है वो उसके लिहाज से कम होगी। सो गाइस, ये था आज का पीसी बिल्ड। अगर इसी बिल्ड के हम बेंचमार्क्स की बात करें तो ये लेटेस्ट जो बिल्कुल लेटेस्ट मॉडल है 2020 या 2019 वाले, उनको तो जाहिर सी बात है लोवेस्ट पॉसिबल सेटिंग्स पर ही चलाएगा, क्योंकि 10,000 रुपये का पीसी इतना हाई लेवल का नहीं बनता। बट जो हमारे पास पुरानी गेम्स है जो कि आज भी डिमांड में आती है, यानी कि PUBG PC लाइट होगी, PUBG मोबाइल या GTA 5 जैसी गेम्स होगी, वो हम इजीली इस पर लो टू मीडियम सेटिंग्स पे 60 FPS तक अचीव कर सकते हैं। और अगर आप हाई सेटिंग्स देखते हैं तब में भी आपको 25 या 20 FPS तक मिल जाए। बट मैं ये कहूँगा मीडियम सेटिंग्स रखिए और इजीली 40-50 FPS अचीव करें। सो गाइस, ये था आज का पीसी बिल्ड। होप सो आप लोगों का पीसी बिल्ड पसंद आएगा और इंशाल्लाह आगे भी इसी तरह के पीसी बिल्ड आते रहेंगे। तो उसके लिए चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लो और बेल वाले आइकन को जरूर प्रेस करना। मैं इंशाल्लाह आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन टेक केयर, बाय बाय एंड अल्लाह हाफिज़।